गाइस इन्हें तो आप जानते होंगे, ये है ऐश और ये है लियो, जो बिल्कुल छोटे छोटे बच्चे थे और ये काफ़ी ज़्यादा बड़े हो चुके हैं। अभी ये उड़ने के लिए तैयार है। अभी क्या कर रहा है लियो? लियो को क्या हो गया है? ये तैयार हो रहा है और वो देखें ऐश को, ऐश कहाँ पहुंच चुकी है गाइस। ऐश, कम हियर ऐश।